दोस्तों ये लड़की पंखे से हवा खा रही होती है और उसका पति पंखा चला रहा होता है। तभी उसके दोस्तों का मैसेज आता है कि हमें खजाने का नक्शा मिला है। तभी उसका पति जा ही रहा होता है। तभी उसको बीवी पकड़ लेती है और उसके पीछे भागने लगती है। तभी वहाँ पर उसका पति नहीं होता है तो वह देखकर वहाँ से चली जाती है। तभी वे एक जादुई कपड़े के पीछे छुपे होते हैं। तभी लड़का कहता है कि ये तो मस्त है यार, मुझे दे दो, मैं रोज आऊंगा तुम्हारे पास भाग के। तभी उसका दोस्त उसको खजाने का नक्शा दिखाता है और वह वहाँ से चले जाती है। आगे जानने से पहले आप मेरी वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर दे। मैं बेचारा माँ की कसम नहीं देता। तभी उनको वहाँ पे कुछ खजाने के बजाय बाल मिलते हैं और वह उसे टच करती है तो उनको करंट लग जाता है और उसका रूप भी बदल जाता है।